हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी। तो यार दोस्तों, आज वीडियो में कुछ नहीं बताने वाला हूँ। आज ये सिर्फ एक व्लॉग है, आप सभी को दिखाने वाला हूँ। ये जो झाड़ फूड़ निकाल रहे हैं, आज नई साइड है पूरी, मतलब फंसा दिया एक तरह से हमने। मालिक ने जो है बुरी तरह से फंसा दिया, मतलब उनकी भी गलती नहीं है। हम अक्सर जाते हैं झाड़ फूड़ निकालने के लिए, क्या होता है कि लेकिन जगह जो अच्छी मिलती है तो कहीं। अब ये जो जगह है ये बिल्कुल ख़राब जगह है, मिट्टी जो बिल्कुल ख़राब है, जड़ों को पकड़ लेती है, छोड़ती नहीं है। जड़ें जो है बाहर नहीं निकल पाती इनकी। पूरी तरह से परेशान हो गए भाई। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मशीन चल रही है, इधर में मशीन चल रही है। ये देख लीजिए, बड़े बड़े झाड़ है, इनकी जो जड़ें निकल नहीं रही है। तो दोस्तों चलते हैं अपनी मशीन के अंदर, आपको दिखाता हूँ कि यार देखो कितने बुरी तरह से जो मशीन जो है आवाज़ कर रही है, देखो। तो दोस्तों यार वीडियो को लाइक करो यार, चैनल को थोड़ा सा सब्सक्राइब